कस्टमर ने कहा कि मैं नया शॉकर लेने के लिए जा रहा हूँ, लेकिन हमने नया शॉकर लाने से मना कर दिया और कहा आपका यही शॉकर हम नया बनाकर दिखाएंगे। सबसे पहले बगैर किसी मशीन के मदद से हम इसको हाथ से ही खोल कर देखेंगे। इसको खोलने के लिए इसके अंदर कवर के नीचे एक चाबी लगानी पड़ती है और इसके नक्के में एक्सल डालकर इसको घुमाना पड़ता है। इसको खोलने के बाद हम इसको सबसे पहले क्लीन करेंगे। ये देखिए इसके अंदर कितना डस्ट है। हम एक आरी के ब्लेड की मदद से इस शॉकर को अच्छे तरीके से क्लीन करेंगे। ये देखिए शॉकर क्लीन हो रहा है बिल्कुल। और क्लीन होने के बाद इसकी रिपेयरिंग होगी और रिपेयरिंग होने के बाद ये शॉकर ऐसा हो जाएगा जैसा ये बिल्कुल अभी शोरूम से निकला है। इसकी हालत देखिए पहले ऐसी थी और अब देखिए कैसा शॉकर